हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको M4 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है रिंगटोन साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम फिक्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन साउंड काम नहीं कर रहा है, वर्क नहीं कर रहा है, तो गाइस इस तरी प्रॉब्लम का जब फिक्स करेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप अपने फ़ोन में देखिए, सबसे पहले करिएगा अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हमारा फ़ोन ओवर यूज हो जाता है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती। तो आप अपने फ़ोन को देखिए, एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा। अगर आपके फ़ोन में रिस्टार्ट करने से यह प्रॉब्लम फिक्स हो जाती तो अच्छी बात है। अगर आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम फिर ही फिक्स नहीं होती तो आप अपने फ़ोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे। एंड यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप देखिए रिंगटोन वॉल्यूम को थोड़ा ज़्यादा लाउड कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप देखिए रिंगटोन्स ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आप देखिए ऑल रिंगटोन्स पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए कुछ रिंगटोन दी आती। तो यहाँ से आप देखिए आप एक ऐसी रिंगटोन को सिलेक्ट कर लीजिएगा जिसका साउंड ज़्यादा लाउड होगा। अगर आप अपने फ़ोन में कम साउंड वाली रिंगटोन को सिलेक्ट करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड सुनाई नहीं देगा। तो आप अपने फ़ोन में ज़्यादा लाउड वाली रिंगटोन को सिलेक्ट कर लीजिएगा, तो आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।